Assalamu alaikum. Hello friends, I am Said Abbas. Welcome back to you all on my Hyderabadi kitchen channel. There is all traditional dishes in my channel. Today I am going to show you traditional dish of Hyderabad. That is how to make दम का मुर्ग, स्टीम चिकन। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग एक ट्रेडिशनल डिश बनाने जा रहे हैं जो कि हैदराबाद में बहुत मशहूर डिश है, दम का मुर्ग। ये ट्रेडिशनल मसालों के साथ बनाई गई डिश है। आजकल बहुत सारे डिशेस बन रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं बिरयानी वगैरह के, लेकिन मसालों में और स्टेप्स में फ़र्क हो रहा है। तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि हैदराबादी स्टेप्स के साथ इसको बनाया जाए। चलिए शुरू करते हैं। 5 से 6% के लिए दम का मुर्ग बनाने के लिए हमने लिया है हाफ kg चिकन और कुछ नट्स, पीनट्स, आलमंड्स। हमने कैशू नट इस्तेमाल नहीं किया है, ऑप्शनल के तौर पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर के उससे मसाला वाइट हो, आप चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने लिया है 3 ऑनियन, योगर्ट और गार्निश के लिए टमाटर, हरा मसाला वगैरह, जैसे कि आप देख सकते हैं, पुदीना। चलिए सबसे पहले हम लोग इसको कट कर लेंगे और स्टेप बाय स्टेप इसके इंग्रेडिएंट्स आपको दिखाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने लिया है हाफ kg चिकन जो कि हमने साफ धो के रखा है, ट्रेडिशनल मसालों के साथ। फ्राइड ऑनियन 3 ऑनियन हमने लिए थे। योगर्ट हमने लिया है 250 ग्राम, 250 ग्राम्स। 2 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 लेमन का रस, और हमने लिया है टमाटो केचप। आप चाहें तो टमाटो प्यूरी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने लिया है चॉप्ड हरा धनिया, कोरिएंडर, 1 टीस्पून टर्मरिक पाउडर, चॉप्ड मिंट और ग्रीन चिल्ली, 4 से 5 पीसेस ग्रीन चिल्ली, चॉप्ड ग्रीन चिल्ली, 2 टेबलस्पून रेड चिल्ली पाउडर, टेस्ट के लिए नमक, हाफ कप कुकिंग ऑयल, 1 टेबलस्पून घी, देसी घी जिसे हम लोग असली घी भी कहते हैं, जो कि बिरयानी वगैरह में इस्तेमाल होते हैं। इसके और भी ट्रेडिशनल मसाले हैं, आइए उसके इंग्रेडिएंट्स जान लेते हैं। सबसे पहले लेते हैं थोड़ा सा शाही ज़ीरा, दालचीनी, 2 इलायची, तेज़पत्ता और 4 से 5 पीसेस में लौंग। ये ट्रेडिशनल डिशेस में इस्तेमाल होते हैं। आइए आप लोगों को एक ज़रूरी जानकारी देते हैं जो कि यूट्यूब से जुड़ी हुई है। इसका जान लेना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, यूट्यूब ने एक नया फीचर लॉन्च किया है जिसके ज़रिए से आप अपने मनपसंद चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ऐसा वाला लोगो आपका एंड स्क्रीन पर जब शो होगा तो इसी पे क्लिक करके आप बआसानी अपने मनपसंद चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप अपने मनपसंद चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद इस बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। इससे आपको यह फ़ायदा होगा कि आप अपने मनपसंद चैनल के नोटिफिकेशन मिस नहीं करोगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले लेते हैं आलमंड्स। एक फ्राई पैन में इसको हल्का सा हम भून लेंगे, पीनट्स वगैरह को, ताकि इसकी स्मेल स्मोकी हो जाए। हमने कैशू नट इस्तेमाल नहीं किए हैं, पीनट्स, आलमंड्स इस्तेमाल किए हैं। इसको ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लें आप लोग और अलग से रख लें। चलिए शुरू करते हैं चिकन मैरिनेशन। चिकन मैरिनेट लेते हैं एक बॉल, इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल। हमने 6 से 5% के लिए ये डिश बनाई है, ट्रेडिशनल डिश दम का मुर्ग। सबसे पहले लेते हैं हाफ kg चिकन जो कि हमने साफ धो के रखा था। इसमें ऐड करेंगे हम लोग सबसे पहले जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टर्मरिक पाउडर, 1 टीस्पून टर्मरिक पाउडर, टेस्ट के लिए नमक, टू टेबलस्पून रेड चिली पाउडर, हमने लिया है 1 लेमन का रस, हमने लिया है योगर्ट, दही 250 ग्राम, 250 ग्राम्स। दम का मुर्ग बनाने के लिए हमने लिया है 250 ग्राम दही, और हमने लिया है थोड़ी सी ग्रीन चिल्ली चॉप्ड की हुई,
आप चाहें तो इसका पेस्ट बनाकर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और चॉप्ड मिंट, चॉप किया हुआ पुदीना, थोड़ा सा चॉप्ड हरा धनिया, कोरिएंडर, चॉप्ड कोरिएंडर। ट्रेडिशनल मसाले इसमें ऐड किए जा रहे हैं। चिकन को मैरिनेट करना है। सबसे पहले हमने लिया है टमाटो पेस्ट। आप चाहे तो टमाटो प्यूरी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने लिया है फ्राइड ऑनियन, जो कि हमने 3 पीसेस लिए थे। फ्राइड ऑनियन, फ्राई की हुई प्याज। ये सारे मसाले ऐड होने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मैरिनेट कर लेंगे। मैरिनेट आपको अच्छे से करना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पेस्ट, जो कि हमने आलमंड्स और पीनट्स का पेस्ट बना के रखा था। हमने कैश्यू नट इसमें इस्तेमाल नहीं किए हैं, क्योंकि मसाला थोड़ा सा हल्का सा वाइट हो जाएगा, तो हमने इस्तेमाल नहीं किए हैं। आप लोग चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए, सबसे पहले हम लोग इसको मैरिनेट कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाफ एन आवर के लिए इसको फ्रिज में रख लेंगे। आप अच्छे से मिक्स कर लें। हमने इसको बस आपको दिखाने के लिए हल्का सा मिक्स किया है। आपको उसको अच्छे से मिक्स करना है। मिनिमम हाफ एन आवर, मैक्सिमम 1 आवर आपको इसको फ्रिज में रखना होगा। मैरिनेट करने के बाद चिकन मैरिनेट अच्छे से करें, अच्छे से मिक्स करें, इसको अच्छे से मिला लें। मिलाने के बाद इसको कवर करके, इसको ढक करके आपको फ्रिज में रखना है। उसके बाद इसकी कुकिंग शुरू करनी है आपको, तो इसको अच्छे से मिक्स कर लें, अच्छे से मिला लें। चलिए, अभी हम लोग इसकी कुकिंग शुरू करते हैं। इसको फ्रीज़र कर लेंगे हम लोग 1 आवर के लिए। चलिए वापस आते हैं। आइए शुरू करते हैं कुकिंग। लेते हैं बड़ी वाली कढ़ाई, इसमें लेते हैं ऑयल, जो कि हमने फ्राई करके रखा था ऑयल, वही ऑयल हमने इसमें इस्तेमाल किया है। और देसी घी, जिसे हम लोग असली घी भी कहते हैं, ये हमने लिया है 1 टीस्पून। ये हीट होने पर हम इसमें ऐड करेंगे, इसको हीट होने देते हैं। हम इसमें ट्रेडिशनल मसाले ऐड करेंगे सबसे पहले, जो कि शाही ज़ीरा, लौंग वगैरह, इलायची वगैरह, तेज पत्ता, और हमने लिया है दालचीनी। हमने इसको हल्के से फ्राई कर लिया है। इसको हल्का सा फ्राई कर लें आप सबसे पहले, ताकि हमारे मसाले इसमें की फ्लेवर में आ जाए। इसका स्मोक जो है बहुत ही ट्रेडिशनल है। ये फ्राई होने पर हम इसमें थोड़े से टमाटर ऐड करने हैं, पीसेस में कटे हुए 3 पीसेस हमने टमाटर इस्तेमाल किए हैं। थ्री पीसेस टमाटर, जो कि हमने गार्निश के लिए काट के रखे थे। अब हम इसमें ऐड करेंगे, जो कि हमने 1 आवर के लिए इसको उठा के रखा था फ्रिज में। ये हमारा मैरिनेट चिकन है, जो कि हमने मैरिनेट करके इसको रखा था। अभी हमने इसको अच्छे से कवर करना है। इसको हम लोग को पकाना है 20 मिनट्स के लिए नॉर्मल फ्लेम पर। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने फ्लेम कम कर दिया है। कम करके इसको पकाना है, नॉर्मल फ्लेम पे इसको पकाना है हाफ एन आवर के लिए। और हमारी कढ़ाई को अच्छे से कवर करना है, ताकि इसकी स्मोक जो है बाहर ना निकले। तो इसको अच्छे से कवर करें। अच्छे से कवर करने के लिए हम लोग ने इस्तेमाल किया है आटे की लेयर। आटे की लेयर इसको अतराफ से लगा दें आप। लगाने के बाद आपको 20 मिनट्स के लिए इसको नॉर्मल फ्लेम पे पकाना है। दम का मुर्ग
जो कि हैदराबाद इंडिया में बहुत मशहूर है, ट्रेडिशनल डिश है। हैदराबाद की ट्रेडिशनल डिश दम का मुर्ग। जैसे कि हमने इसको रख दिया है अभी 20 मिनट्स के लिए, फिर वापस आकर देखते हैं हमारी डिश रेडी हो चुकी है या नहीं। जैसे कि आप देख सकते हैं 20 मिनट्स हो चुके हैं, डिश तकरीबन बन के रेडी हो चुकी है, चिकन भी पक चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं चिकन को हम लोग देखेंगे, ये पक चुका है अच्छे से। जैसे कि आप देख सकते हैं अभी हम लोग इसकी गार्निश की तैयारी करेंगे, गार्निश करके आपको दिखाएंगे कि हमारी डिश कितनी प्यारी लगती है। और इसका स्मोक जो है, इसकी स्मेल ट्रेडिशनल मसालों की वजह से बहुत ही खुशबूदार है, इसकी स्मेल बहुत ही खुशबूदार है। तो इसको हम लोग सबसे पहले गार्निश कर लेंगे। उम्मीद करते हैं ये डिश दम का मुर्ग आपको पसंद आई, इसकी गार्निश आपको पसंद आई। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर इसके स्टेप्स आप भूल रहे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसके स्टेप्स मिल जाएंगे और इंग्रेडिएंट्स भी मिल जाएंगे। चलिए हम लोग इसको थोड़ा सा और गार्निश कर लेंगे, हमारी डिश को और थोड़ी सी खूबसूरत बनाते हैं। इसमें फ्राइड ऑनियन हमने अभी ऐड किया है, मिंट, थोड़ा सा मिंट, चॉप्ड मिंट, और थोड़ा सा कोरिएंडर, चॉप्ड किया हुआ कोरिएंडर। इससे हम सजाएंगे हरे धनिए से इसको। उम्मीद करते हैं ये डिश आपको पसंद आई, ज़रूर पसंद आएगी, पसंद आई होगी। तो आपके लिए और भी ऐसे डिशेस हम लोग लाते रहेंगे, ट्रेडिशनल डिशेस जो हैदराबाद में बहुत मशहूर डिशेस हैं। उम्मीद है ये डिश आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक्स कमेंट्स करना ना भूलें। कमेंट्स आपके ज़रूर हमारे चैनल पर लिखें, आपके लिए और भी ऐसे डिशेस लाते रहेंगे। तो उम्मीद करते हैं डिश आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मास्सलामा। जैसे कि आपको हमने वीडियो के शुरू में बताया था, ऐसा वाला लोगो शो होगा, तो आप इसी पे क्लिक करके बआसानी अपने मनपसंद चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस, हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये 2 वीडियोस आपके सामने शो हो रहे हैं, इस पर क्लिक करके आप ये वीडियोस भी देख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मास्सलामा।